अभी अब वापस जा रहे हैं, पर हमारा प्लान था उधर उस पहाड़ पे जाने का, सामने वो पार वो रास्ता दिख रहा है, पूरा ट्रैक बना है वापस आने के लिए, पर हम यहाँ से वापस आ गए, इस पॉइंट तक गए थे और फिर यहाँ से हम वापस आ गए क्योंकि गर्मी ज़्यादा है और मानित को स्विमिंग करने का मन कर रहा है, तो वापस यहाँ से जाएंगे बीच पे।